तुहका बाबू मना कह रहे हैं कि बीड़ी ना पिया, और तो फिर बीड़ी पी ला गया। तो इतना दवाई लेके आवा ये खांसी के, हना लिया पकड़ा दवाई खा लिया। हम ना खाता दवाई। अरे यार कहाँ गया बाबू यार तू, कहाँ दिमाग खराब के हो देखा हुआ पड़ा बाटे। अरे यार दवाइयों ना खाई दिमाग खराब कर दे बाटे, हुआ जाए पड़ा बाटे। अरे यार पता ना कहाँ चला गया, दिमाग खराब कर देंगे, खांसी बीच में बहुत परेशान है। ओ देखो वो हुआ बैठा है, हमारे यहाँ एकदम दिमाग खराब कर दिया है भाई। दवाइया खाबो। अरे यार दिमाग खराब कर दें, पता ना फिर कहाँ चला गए। वही देखा हुआ लटका बाटे। जा भाई पागल बना दे यार एकदम, हम बताओ तो ही। लिया दवाइया खा, नहीं हम बहा दी दवाइया। अरे यार कहाँ चला गया यार बाबू, दिमाग खराब कर हो देखा हुआ पहुंच गया फिर एकदम मारे यहाँ पागल बना दे यहाँ। अब की निकाह दवाई खवाइन के रहबे, मारे एकदम पागल बना दिया वो। अरे बाबू तुम मारे यहाँ दिमाग खराब कर दिए बाटे हैं। हना लिया दवाइया खा ले तो मुंह खोल दे। अरे यार फिर पता नहीं कहाँ भाग गए, एकदम पागल बना दे बाटे। कहाँ चला गए यार, क्या यहाँ पर है। अरे बाबू दिमाग खराब कर दे यार भाई। हे बेटा, अरे क्या क्या करूं मैं इसका, क्या करूं। ये हमार खांसी तोहरी 20 रुपया की दवाई से ना ठीक होए, ये ठीक होए तो 75 रुपया के लेमन ब्लू से ठीक होए, समझो।